आराम से, आराम से, आराम से। अबे सालो ये क्या कर दिया? अब तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। अबे फुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे बहुत मजा आता है। अरे मालिक मैं कारीगर ही इतना अच्छा हूँ। अबे साली ये क्या कर रहा है? तुझे यहाँ से ईंट लाने के लिए किसने बोला? सारा काम खराब कर दिया। हाँ हाँ, और पीछे और पीछे और पीछे और बस बस, रुक जा रुक जा। अबे साले पूरी दीवार गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अबे हरामखोरो, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब तो पक्का मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। आराम से करना, आराम से कर कोई बात नहीं। तो भाई देखो फिर भाई अरे हरामखोर, दोबारा मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। तो ओ चलो ना भाई पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे साहब हो। कोई बात नहीं।